तुम्हें 11 बजे का टाइम दे दो लोगों को, यहाँ पे 1 घंटा बिठा के रखते हो, शर्म वरम नहीं आती क्या तुम्हें? बड़े आदमी लेट आते। अभी टाइम हुआ है 12:21। इतना लेट क्यों आए भाई? इन्होंने 12 का ही टाइम दिया था। 12 का टाइम। तेरे एग्जॉस्ट कहाँ है? आया क्या? हेलो करण भैया, भाई कैमरे की तरफ देख के हाथ ला दीजिए। हाँ थैंक यू। संस्कारी भैया एग्जॉस्ट दिखा दो। देख, तो चिन्मय की नई बाइक है जो उसने अभी रिसेंटली परचेस की है। चिन्मय क्या करने वाले हो? कितने की ली आपने ये वाली बाइक? ऐसे ही ली थी बस। ऐसी फ्री में मिल गई? ये थंडर 500 है और इसको फुल मॉडिफाई किया है करण मोटरवर्क ने। तो अभी तुम स्टार्ट। 12 seconds later. भाई बहुत सही बनाई है यार, पूरा कैफे रेसर वाला फील आता है इसके अंदर। तो नए एग्जॉस्ट यहाँ पे हैं कुछ बाइक के, और चिन्मय का जो एग्जॉस्ट है वो ये है, ये वाला। इसका नाम है स्वैगमैन एग्जॉस्ट। तो क्या इसे रिवील किया जाए दोस्तों? जल्दी बताओ क्या इसे रिवील किया जाए? हाँ कुछ ही देर में इसको रिवील करेंगे हम लोग। वेलकम बैक टू यूट्यूब चैनल गाइस, आई होप यू डूइंग गुड। और हम लोग पहुंच चुके हैं यहाँ पे एग्जॉस्ट लेने के लिए। मेरे साथ में है चिन्मय और राहुल। तो एग्जॉस्ट वहाँ से आ चुका है, तो अभी आने में उससे 1-1.5 घंटा लगेगा। तो प्लान में थोड़ा ट्विस्ट है। अभी हम लोग जा रहे हैं कॉफ़ी पीने के लिए। कॉफ़ी पीने के बाद में हम लोग आएंगे कि कॉफ़ी पीने के बाद में देखते हैं कि क्या होता है। एग्जॉस्ट आता है फिर मैं आपको थोड़ा बताता हूँ आगे। अभी वापस घर आ गए हैं पूरा धूप में घूमने के बाद में। बाहर बहुत धूप है, बहुत ही ज़्यादा। अभी 39 डिग्री टेम्परेचर है। अप्रैल के अंदर 39 है, तो बहुत जून जुलाई में तो फटने वाली है, लगने वाली है। तो अभी एग्जॉस्ट तो नहीं लग पाया है बाइक के अंदर। कोरियर अभी उनको डिलीवर हुआ नहीं है, तो वो कह रहे हैं कि जैसे ही होता है हम लोग आपके घर आके लगा देंगे। 2000 years later. भैया ने जो कमिटमेंट की थी उस पर उतरे हैं और आए हैं घर पे। हाँ कैसा रहा? अबे साले लोहे का टुकड़ा है ये, उससे ज्यादा कुछ नहीं है। उठी भी नहीं ना तेरे से। और आ गए हैं एग्जॉस्ट, भूल गया। थैंक यू भैया, आप यहाँ पे आए मेरे घर पे, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। करने वाले हैं एग्जॉस्ट की अनबॉक्सिंग वीडियो इसी में ही है, देख लेना गाइज, क्लिकबेट नहीं है। और निकलने वाले हैं इसके एग्जॉस्ट जो कि रेड कौन से हैं, रेड बूस्टर, ठीक है ना? वाओ क्या चिपक रहे हैं। बिना एग्जॉस्ट के साउंड।
था विद वेफल ना विद वेफल। और अभी ये हटा देंगे डीबी किलर्स हम लोग, फिर इसके बाद में देखते हैं, आपको साउंड बताता हूँ कैसा लगता है। ठीक है, पागल है क्या यार। अब स्मूथ आवाज आ रही है। थैंक यू सुगन भैया, आप आए घर पे और आपने लगाया, थैंक यू सो मच। और एग्जॉस्ट लग चुका है अभी, और ये एंटायर टीम जो कोई काम की नहीं है, ये 2 लड़कों के अलावा। तो करता ही नहीं है लड़ना। करना क्या चाह रहा था? ऐसे घुमाना चाह रहा था। अरे रुकना। ये 10,000 रुपये, 10,000 रुपये की और कितने? 2,500। और पकड़ो। और मेरे भाइयों तुम लोग आए तो अरे रख ले रे यार, कभी आऊँगा ना तो पहले काम कर देना बस। अरे यार इसको दिए, तेरे को कैसे लेने दूँ? अपने मन से दे रहा हूँ भैया, मैं भी हूँ यहाँ पे। चलना। चलो चलो, थैंक यू भैया। तो मैंने उसके ट्रांसपोर्ट वाले की कम से कम 50 कॉल कर दिए थे, और अभी एक 2 लड़के और आने, वो नहीं आए। सुन मेरी बात, तूने उनको तो 100 रुपए दे दिए, मुझे दिए 100 रुपए। तेरे को क्या बात के दूँ? Bolt लेके आए थे, Bolt। भाई डॉलरों में। Who are you? सबको 100 रुपए दिए, मेरे को दिए तेरे को पूरा कंटेंट दे दिया कॉपीराइट क्लेम के साथ, तू मुझे 10,000 दे। ये मुंह लग रहा है लौंडा मेरे। सब कुछ काम हो गया बाइक के अंदर, एग्जॉस्ट लग चुके हैं, और डीबी किलर जो कि थे वो साउंड के लिए वो भी निकाल दिए हैं। और मैं आपको साउंड सुनाता हूँ प्रॉपर। आप सब लोग चले गए यहाँ से, चिन्मय भी चला गया है, सब लोग हो गया। तो बाइक ऐसे आवाज़, अभी जो साउंड ऐसा आ रहा है इसका बाइक का, बिल्कुल नॉर्मल। पहले से काफ़ी साउंड बढ़ गया इसका बाइक का, पहले थोड़ा कम आ रहा था। अगर आप पुरानी वीडियो में अगर जाके देखोगे तो जैसे स्टॉक साउंड था, वो स्टॉक मैंने बताया था पहले वीडियो के अंदर, हल्का सा थोड़ा देना, बिल्कुल हल्का सा। तो अभी थोड़ा ऐसा साउंड आ रहा है इसका बाइक का। तो ये गाड़ी बहुत भारी है, भारी लोगों की भारी पसंद, अपने लिए तो KTM ड्यूक इनफ है भाई। तो गाइस ये था बाइक का साउंड, बहुत ही अच्छा साउंड कर रही है बाइक। अभी मज़ा आ गया, चिन्मय ट्रिप में मज़ा आ जाएगा ब्रो। सो ओके गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो। स्मैश द लाइक बटन इफ यू हैव एंजॉय वॉचिंग इट, और प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। यहाँ तक वीडियो देख लिया, पसंद आई तो देख लेना, सब्सक्राइब कर देना। और अभी हमारी अपकमिंग राइड आ रही है, बता देगा? चलो ठीक है, हमारी अपकमिंग राइड आ रही है, सून रिवील करेंगे कि हम लोग कहाँ पे जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं। तो प्रिपरेशन बहुत पहले से स्टार्ट हो चुकी है इस चीज़ की। और अब तो बस उपलक्ष्य में नवी सैनी जी 500 का पेट्रोल डलाने जा रहे हैं अभी मेरी गाड़ी में। नहीं, मैं इसके गाड़ी में पेट्रोल नहीं डलाऊंगा। डलाएगा। सॉरी, बाय। और नए वीडियो पे बाय कॉपीराइट क्लेम गाइस, चल बाय ब्रो, अभी मिलता तो नहीं, तैयार हो गया। बस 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 बस।